अचानक हिचकी आए और रुके ही ना। हर इंसान को कभी ना कभी हिचकी आती है। हिचकी होती है डायाफ्राम के अचानक झटके से वोकल कॉर्ड बंद हो जाते हैं, आवाज निकलती है। जल्दी खाना, ज्यादा ठंडा पानी या अचानक हंसना कारण हो सकता है। सांस रोकना या धीरे पानी पीना मदद करता है। 48 घंटे से ज्यादा हो तो डॉक्टर को दिखाएं। तो हिचकी डर नहीं, बस मसल का झटका है।